और ये आपने देखा हमने बॉटल गिरा दी। बॉटल ठीक है जी, ये वाले हम आज फायर करेंगे। 1,000 years later. Hey guys, how are you? Assalamu alaikum. My name is Haroon and you're watching my YouTube channel Haroon Guns and Food. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। इस वक्त जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैं बाहर निकला हुआ हूँ और मौसम भी बहुत अच्छा है, खुला एरिया है। दिखाएं वहाँ पे ज़रा, ये खुला एरिया है। इस एरिया के अंदर ऐसी जगहों पे आना चाहिए, वॉक करें। और बुनियादी मकसद जो अभी इस वक्त यहाँ पे आने का ये है, आप सबको ये बताना है कि मैं आज बात करने वाला हूँ एयर गन के ऊपर। एयर गन एक ऐसा वेपन है बेसिकली जो कि आप विदाउट लाइसेंस ले सकते हैं। उसको इस्तेमाल कैसे करना है, उसको एंजॉय कैसे करना है, फील्ड में आएँ, शिकार करें और टारगेट रखें 20 मीटर पे, 25 मीटर पे, जहाँ तक आप फायर कर सकते हैं। वैसे एयर गन की रेंज 50 मीटर तक इफेक्टिव होती है, तो उसके बारे में भी आज बात करेंगे। आपको शूट भी करके दिखाऊंगा टारगेट पे भी, और आपको बताऊंगा भी कि एयर गन कैसे इस्तेमाल होती है। जैसे कि मैंने पहले कहा, कौन सी एयर गन है, उसके डायनामिक्स क्या होते हैं, तो इसके ऊपर हम बात करेंगे। बहुत ही खूबसूरत जगह है, मैं तो बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रहा हूँ। यहाँ पे आए, दिखाएं। ये देखें आप, ये वाले जो फील्ड्स हैं सामने, ये वाली फील्ड्स जो होती हैं, इनका एक मज़ा ही अपना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आना चाहिए। इट्स ऑलवेज नाइस टू बी इन द ओपन एंड इन विल्डरनेस, खुले एरियाज में। पीछे हिल्स हैं, बेहतरीन जगह है शिकार करने के लिए। अगर आप शिकार के शौकीन हैं, अगर आप टारगेट प्रैक्टिस करना चाहते हैं, आप टारगेट लगा सकते हैं 50 मीटर्स पे, 25 मीटर्स पे, और उसके साथ आप जो है ना हंट कर सकते हैं। तो बेसिकली वी आर गोइंग टू बी टॉकिंग अबाउट दिस। मैं आपको एयर गन भी दिखाऊंगा जिसके ऊपर मैं आज बात करूंगा, और उसको इस्तेमाल कैसे करना है। इस्तेमाल तो खैर सबको करना आता है, लेकिन थोड़ी बहुत उसके बेसिक्स आपको बताऊंगा मैं, जैसे जैसे वीडियो जो है ना वो प्रोग्रेस करेगी। तो ये सारी चीज़ें जो हैं, लिहाजा आपके पास एक ओपन एरिया होना चाहिए। ओपन एरिया होना बहुत ज़रूरी है। थोड़ा सा और दिखाएं तो वो देखें, नीचे आप देख सकते हैं कि गोट्स वगैरह भी हैं। गोट्स का तो खैर आपने शिकार नहीं करना, लेकिन जो वाइल्ड लाइफ आपको, मतलब कोई परिंदा मिले। एक और बहुत ज़रूरी चीज़ है कि अगर आप किसी परिंदे का शिकार कर रहे हैं तो वो वाला परिंदा हो कि आप उसको इस्तेमाल करें, खाएं उसको, ज़ाया मत करें। तो आई विल बी टॉकिंग अबाउट मोर। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि अब हम फील्ड से वापस आ गए हैं। एयर गन के ऊपर बात होगी इस व्लॉग में। गैमो ब्लैक बेयर, बहुत ही अच्छी क्वालिटी, एक्यूरेट एयर गन है ये, मेड इन स्पेन, और ब्लैक बेयर इसका नाम है। इसके साथ आप आराम से 25 से लेके 50 मीटर तक जो है ना आप इसको फायर कर सकते हैं। तो इसके बारे में भी मैं आपको शूट भी करके बताऊंगा। आए थोड़ा सा नज़दीक आए। ये ब्रेक बैरल एयर गन है, ये ब्रेक बैरल एयर गन है। यहाँ पे इसकी जो है ये लेफ़्ट राइट करने के लिए है। अगर आप का छरा लेफ़्ट पे जा रहा है तो आप उसको अकॉर्डिंगली एडजस्ट करेंगे, और अगर राइट पे जा रहा है टारगेट से तो आप उसको वैसे करेंगे। ये एलिवेशन होती है ऊपर नीचे छरे को लाने के लिए, ये वाली। और जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि ये ब्रेक बैरल एयर गन है। ये इसका ट्रिगर है, इसके अंदर सेफ्टी भी है। तो ये बहुत अच्छी चीज़ें हैं इन एयर गन्स के अंदर। पहले जो एयर गन्स आती थी उनके अंदर जो है ना सेफ्टी नहीं होती थी। ये आप अगर इसको पीछे कर देंगे तो आप सेफ पे चले गए हैं, और आगे जब करेंगे तो इट्स रेडी टू फायर। तो ये चीज़ें होती हैं। बेसिकली एयर गन एक ऐसा वेपन है जो कि आप, मैंने जैसे पहले बताया था, आप लाइसेंस के बगैर ये ख़रीद सकते हैं। इसके साथ शोर भी नहीं होता, आवाज़ भी नहीं होती इतनी। नेबरहुड में जितने भी आपके लोग हैं आप डिस्टर्ब नहीं होते। घर पे भी अगर आपके पास खुला एरिया है, आप यहाँ पे टारगेट लगा के प्रैक्टिस कर सकते हैं। टारगेट्स भी मैं थोड़ी देर में आपको दिखाऊंगा। मैं आपने अगर प्लिंकिंग करनी है, वेस्ट के अंदर, बाहर के मुल्कों में प्लिंकिंग बहुत मशहूर होती है। मिसाल के तौर पे प्लिंकिंग से ये मुराद है आपने खाली कैंस जो है उनको शूट किया। खाली कैंस के अलावा
खाली बॉटल्स शूट की अपना निशाना ठीक करने के लिए, वो भी अभी हम करेंगे, तो वो मैं आपको दिखाऊंगा। इसके अंदर ये वाली जो एयर गन है, इसके अंदर यूज़ होता है, ये मैं आपको थोड़ा नज़दीक से दिखाएं, 2 नंबर का छर्रा जिसको आप कहते हैं, गैमो का 0.22 ये छर्रा होता है। ये 1 नंबर से थोड़ा सा बड़ा होता है। ठीक है जी, ये वाले हम आज फायर करेंगे टारगेट के ऊपर, और मैं आपको अभी बताता हूँ। अब मैं लोड करने लगा हूँ और टारगेट के ऊपर फायर करके अभी मैं आपको दिखाता हूँ। ये आपने इसका बैरल खोला और ये आपने इसके अंदर छर्रा डाल दिया। ठीक है जी, और चलें अब हम टारगेट के ऊपर फायर करने लगे हैं। सामने आप देखें, मैं इसका एम ले रहा हूँ। ये आपने देखा, एम लिया। अच्छा शौक है, आप सबको करना चाहिए, प्रैक्टिस करें, टारगेट पे मारें। और एक और खाली बॉटल मेरे पास पड़ी हुई है, वो भी अभी मैं आपको शूट करके दिखाता हूँ। अब हम फायर करने लगे, खाली बॉटल एम ले रहे हैं, और ये आपने देखा हमने बॉटल गिरा दी। बॉटल जब गिरी इससे पहले, तो ये वाले जितने भी शौक है ना, ये बहुत अच्छे हैं, पागल कर देने वाले शौक हैं, तो आप ये ज़रूर कीजिएगा। एंड अच्छा जी, अब फील्ड्स भी आपको दिखा दी, इसको फायर करके भी दिखा दिया, प्लिंकिंग भी की, स्टील टारगेट पे हिट किया, खाली बॉटल भी हिट की। तो मकसद मेरा कहने का ये है कि आप लोगों को ना अपनी एंजॉयमेंट के लिए कुछ ना कुछ करना चाहिए। आजकल आपको पता है माहौल ऐसा है, सिचुएशन ऐसी है, जाहिर सी बात है आप ऑफिस जाते हैं, अपना कारोबार करते हैं, बहुत सारी आप चीज़ें करते हैं, अपने लिए टाइम निकालना चाहिए। जिस चीज़ का भी आपको शौक है आप वो लाजमी पूरा करें। मैं जब से मतलब है कि बचपन से लेके बड़े होते तक, मतलब इस उम्र तक, वट एवर माई एज इज़, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, मैं अब तक अपने शौक पूरे करता हूँ। आप भी जिस एज ग्रुप के हैं, 20 to 30, 30 to 40 एंड प्लस वट एवर, मेक श्योर कि आप अपनी हॉबीज़ जो है ना उनके ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ ना करें। मुझे तो बचपन से शूटिंग का शौक है। मैं जब लगभग कोई अबाउट 7 से 8 साल का था तो मेरी पहली एयर गन आई थी। वो सुपरविजन के अंडर, मुझे अभी तक याद है, मैं यूज़ करता था। मेरे साथ में अंकल होते थे, वो मुझे बताते थे, वो मुझे एयर गन्स ख़रीद के देते थे। तो ये एक बड़ी अच्छी चीज़ है। आपको अगर वेपन्स का शौक है, आप स्टार्ट इससे करें, तो फिर आहिस्ता आहिस्ता जो है ना, फिर आप प्रोग्रेस करें, आगे बढ़ें। पिस्टल लें, आप शॉटगन लें, डबल बैरल शॉटगन लें, आप राइफल लें, तो वो आप पे डिपेंड करता है कि आपकी फील्ड क्या है। क्या आप शिकारी हैं, क्या आप सिर्फ प्लिंकिंग करना चाहते हैं, या आप जाके टारगेट प्रैक्टिस करना चाहते हैं पिस्टल के साथ, वो आप ज़रूर करें। हमेशा मैं कहता हूं कि आपकी एज 21 प्लस होनी चाहिए, वेपन आपके पास लीगल होना चाहिए, थोड़ा सा नज़दीक आ गए, और हवाई फायरिंग आपने बिल्कुल नहीं करनी, जिस तरह मैं हमेशा कहता हूं। तो ये मेरी एयर गन है, गामो ब्लैक बेयर, मेड इन स्पेन। इसके ऊपर पूरा रिव्यू किया, फायर भी करके दिखाया, फील्ड में भी गए, जिस तरह के मैंने बताया, एक वसी खुली जगह होनी चाहिए, वहाँ पे जाके इस्तेमाल करें। घर पे अगर आपके पास जगह है, आपका लॉन है, खुला एरिया है, वहाँ पे आप इस्तेमाल करें। एक चीज़ का आपने बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है, जैसा कि आपने वीडियो में देखा होगा, जब आप फायर करते हैं ना, ये वाला गो के ये एयर गन है, तो आपने इस चीज़ को इंश्योर करना है कि पीछे कोई स्टॉपिंग पावर होनी चाहिए, क्योंकि पैलेट जो है ना वो भी किसी को नुकसान पहुँचा सकता है, ज़ख्मी कर सकता है, ये भी ख़तरनाक होता है। पीछे कोई ऐसी चीज़ होनी चाहिए कि आप अगर फायर कर रहे हैं, आपसे वो मिस हो जाए तो उसको कोई चीज़ रोक ले, कोई दीवार हो या मट्टी हो, इस तरह की चीज़ हो। स्टॉपिंग पावर या कुछ उसको रोकने के लिए कोई चीज़ अगर नहीं है, तो आपने इस तरह फायर नहीं करना, क्योंकि आप किसी को नुकसान पहुंचा सकते हैं। सेफ्टी प्रोटोकॉल्स का आपने बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। तो आज की इस व्लॉग को यहाँ पे एंड करते हैं। आप लोगों का मैं बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ। आप लोग लाइक भी करते हैं वीडियोस, सब्सक्राइब भी करते हैं, और मेरी इतनी ज़्यादा हौसला अफजाई होती है। मेरे जो दोस्त हैं बाहर के मुल्कों में, मुझे स्वीडन से, रशिया से,
हमारे जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं उनसे, जो हमारे दोस्त ममालिक हैं उनसे बड़े अच्छे व्यूज़ आ रहे हैं। यूनाइटेड स्टेट्स से भी मुझे लोग देख रहे हैं, मैं अपने एनालिटिक्स में जाके देखता हूँ। तो आप सबके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। पिछले दिनों में मैंने जब ये व्लॉग किया था तो मेरे जो दोस्त हैं नॉन उर्दू स्पीकिंग, जो उर्दू नहीं समझते, उन्होंने सबटाइटल्स लगा के मेरी पूरी ट्रांसलेशन के साथ वीडियो देखी, बहुत हौसला अफजाई की उन्होंने मेरी। तो उनको एक छोटा सा मैसेज मैं ये दूंगा कि गाइस, आई एम रियली सो हेल्पफुल, आई एम रियली सो थैंकफुल एंड ग्रेटफुल टू ऑल ऑफ यू आउट देयर हु लाइक, सब्सक्राइब and take the time out, your precious time, to watch my videos. I'm really encouraged by your support, which is so valuable that I cannot express it in words. So this is all the more reason that keeps me going. I'll be coming back with more videos as far as guns are concerned. We'll be doing food vlogs also. One of my friends, he's from Tanzania. Tanzania is a country in Africa, as you all know. He says, Harun, mate, you always, do a gun review. Why don't you do a food review as well? Because that really kind of goes with your channel. You've named it Harun Guns and Food. So I'll definitely do that. The next vlog will be about eating, about I'm not going to be sharing the recipe with you, obviously, because I'm not going to cook it. I'll show you how to enjoy and eat that food. So until then, with loads and loads of love from my channel, Harun Guns and Food, take care.